Sallim and Sallim ala Rasulil Kareem. Inshallah, the topic for today is vascular development. In the vessel, we have three types of the vessel. One which carries the blood from the heart to the organ or tissue. They are called the arteries in the intestinal arterial system. The other which brings the same blood back to the heart from the tissue or the organ after that organ or tissue has used this blood for oxygen and other nutrient substances and have added from there to their toxins or other injurious or waste products to the vessel and thus they are brought to the heart back. For example, in the pulmonary system, so the deoxygenated blood would be carried there for oxygenation and then they will be brought to the heart for distribution to the body. And to the other GIT, there is the same mechanism, but the vessels which carries and brings the blood. So here we have arterial blood to supply, for example, the upper GIT or the foregut is the celiac trunk. And similarly, the various veins which bring the blood back to the heart. And the third vascular system is lymphatic system, which brings the interstitial fluid along with the the difference between the venous and lymphatic fluid is in the lymphatic we have no RBCs. So the arterial system. When we the pharyngeal arches, these are cord structures which in future will form our head neck area and they are called the pharyngeal arches. So these mesenchymatic arches have cortical vessels. So pertaining to this, they are called the arch. Each arch would be having its own blood supply. And the number of the arches is, it is six pharyngeal arches, but the fifth one is rudimentary, and usually we have five in the four and the six merged together. So when the pharyngeal arch is formed during the fourth and the fifth week of development, each arch receives its own cranial nerve and its own artery in the form of the aortic, the arch artery. These aortic arches arise from the aortic sac. The aortic sac is dilated part. From here, these arches are taking their blood, and then after supplying the arches, they will go back. The aortic arches are embedded in mesenchyma of the pharyngeal arches and terminate in the right and the left dorsal aorta. Aorta single, aorta plural. During further development, this arterial pattern becomes modified and some vessels regress completely. The vessel is taken in the embryonic stage and gradually it will be changed. Some part of the same artery may persist and the remaining may regress. मतलब एक एक ऐसा रह जाएगा बाकी जो है वो जिस तरह और हमारे मतलब the passage of time हमारे embryo में changes आती है तो the same changes we have in these blood vessel or aortic arteries.
So division of the truncus arteriosus by the articulopulmonary septum, ये जो truncus arteriosus है ये मतलब है हमारा जिस वक्त डिवेलपमेंट ऑफ हार्ट होती है तो इसका एक होते आर्टीरियल एंड होता है और एक इसका वीनस एंड होता है। तो जो आर्टीरियल एंड है वहां पर एक कॉमन चैम्बर होता है, फिर हम इसको ट्रंकस आर्टीरियोसिस। ये ट्रंकस आर्टीरियोसिस जो है ये दो में मतलब डिवाइड होगा, एक पल्मोनरी मतलब है आर्टरी, जिस तरह हम वो कहते हैं ना कि पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी तो So from this truncus arteriosus anterior to that artery terminate in the aortic sac, and from there we have these arches. That is which apply the pharyngeal arches. Is the name indicate pharyngeal aortic face area. So the aortic sac then form राइट एंड लेफ्ट हॉर्न, क्योंकि दोनों तरफ की हमारी आर्चेस होती है, हमारा नेक एक मतलब तरफ से नहीं बनता। एक देन फॉर्म्स राइट एंड लेफ्ट हॉर्न बाय द डे 27 मोस्ट ऑफ द फर्स्ट एओर्टिक आर्चेस इज दिस अपीयर सम स्मॉल पोर्शन परसिस्ट टू फॉर्म द मैक्सिलरी आर्टरी इज इन द बिगिनिंग or in the previous slide I told to you that these aortic arches are the artery which supply the pharyngeal arches. So some part will degenerate, some will persist. So from the first arch we have this maxillary artery. Then the second aortic arch soon disappear. ये जो हमारे फेरेंजियल आर्चेस होती है ये भी साइमल्टेनियसली नहीं होती, उसके साथ साथ पहला मतलब बनता है तो वो मतलब उसके जो परसिस्ट करने वाले पोर्शन है दैट विल परसिस्ट दे विल रिटेन दैट विल डियर द रिमेनिंग पोर्शन विल डिसअपीयर सो सिमिलर वेसल विल आल्सो चेंज So some part of the vessel will persist and some part will disappear. So the second aortic arch soon disappears. The remaining portion of this arch are the hyoid. Hyoid bone हमारे front पे होता है, ठीक है? And stapedial artery जो हमारे मतलब ear line है, तो second arch है. बाकी सारी जो है वो इसका portion. लेकिन हाइट और जो स्टिपिडियल मतलब फ्रंट पे एक डायलेटेड पोर्शन होता है, हम इसको एओर्टिक सैक बोलते हैं, और इससे आर्च की शक्ल में जो सर हमारे फेरेंजियल आर्चर है तो इसी में से हमारे मतलब ब्लड सप्लाई इस सेक से होते मुतालिका जो आर्च है उसको सप्लाई करेगी, और उसमें क्या होगा कि पूरी की पूरी आर्टरी विल नॉट सस्टेन इट्स प्राइमरी स्ट्रक्चर बट सम पोर्शन विल डिसअपीयर एंड सम विल परसिस्ट तो The aortic sac then forms the right and left horn by day 27. Most of the first aortic arch has disappeared. Only small portion that will form the maxillary artery. So the adult maxillary artery is the derivative of the first aortic arch. The second aortic arch, that is, you should not confuse the aortic arch with the pharyngeal arch. The pharyngeal arch जो है वो हमारे मीजनकाना का वो हिस्सा वो स्ट्रक्चर बनाएंगी जो बोन है मतलब मसल हैं, तो जब जो भी कोई ऑर्गन बनता है तो इसके लिए हमारी दो मतलब बेसिक ब्लड सप्लाई है तो हर फेरेंजियल आर्च की अपनी आर्टरी होती है रिकॉर्डिंग टू डेट नंबर इट इज आल्सो कॉल्ड फर्स्ट सेकंड आर्टर एंड सो ऑन
the second arch soon disappear. The remaining portion of this arch are the hyoid and sepidial. बाकी इसका जो हिस्सा है वो डिसअपीयर हो जाएगा. द थर्ड आर्च इज लार्ज, मतलब है कि पहले से सिर्फ मैग्जिलरी आर्टरी बनी, अभी दूसरे से एक हाइड जो जो हमारा मतलब ईयर के उसमें है तो उसको सप्लाई करेगी. अभी थर्ड आर जो है उस ये बहुत बड़ा मतलब बड़ा है. द फोर्थ एंड द सिक्स्थ आर्चेस आर इन द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन. एंड एट डे 29 एम्ब्रियो द फर्स्ट एंड द सेकंड एओर्टिक आर्च disappeared. इसका मतलब ये कि पूरा का पूरा नहीं, उन्होंने पहले बताया कि the first arch will give rise to the maxillary artery, the second will give rise to the hyoid and the stapedial artery, and the third, fourth and sixth arches are large. The truncoaortic sac has been divided that six arches are now continues with the pulmonary trunk. आगे इसकी वो आ रहा है क्या बोलते हैं इसकी वो डायग्राम इंशाल्लाह आ जाएगा. अदनान से now here you see this is the diagram which show this is the heart, this is the what they call the arterial end, this is the venous end. From here we have dilated portion, this is the aortic sac, and from this sac this is the area where we have already the persisting pharyngeal arches. So each one will go its own blood supply to that, and then they will end to the this dorsal aorta. So this is the aortic sac, these are the aortic arches 1, 2, and similarly this is the dorsal aorta. Here this is the aortic sac, and these are the dorsal aorta. These four structure represent your aortic arches, and they are lying in the mesenchyma of the pharyngeal arches. So here the sum of this is they have already shown that the aortic arches at the end of the fourth week, the first arch is obliterated before the sixth is formed. पहले उन्होंने बताया कि मतलब ये जो एक तीन चार उन्होंने वो मार किए हैं, तो उसका मतलब ये है कि ये जो आर्च है उसका एओर्टिक आर्च का एक हिस्सा जब कंप्लीट होगा तो जब दूसरा बनेगा तो उससे पहले इसका वो जो पोर्शन डीजनरेट होना है दैट विल बी डीजनरेटेड. Again, this is a diagram showing the aortic sac. These are the sixth, fifth, fourth, third, second, and first aortic arches. Aortic arches and dorsal aorta before transformation into the dorsal vascular pattern. अभी embryonic stage में आप देखेंगे ये अगर आप थोड़ा सा मतलब है आपने इस पे कंसंट्रेट करें तो उसको थोड़ा सा साइड से देखो तो आपके लिए बड़ा आसान होगा. दिस इज द वेंट्रल साइड एंड दिस इज द डार्सल साइड. हियर ऑन द डार्सल साइड वी हैव द डार्सल एओर्टा एंड हियर वी हैव द एओर्टिक सैक, एंड दस फ्रॉम दिस इट गिव द रिस्पेक्टिव ब्रांचेस. नाउ यू सी दे हैव शोन द डिस्टरप्टेड लाइन दैट इज उन्होंने कहा पहले फर्स्ट आर से क्या बनेगा. अभी फर्स्ट आर से हमने कहा कि मैग्जिलरी आर्टरी बनेगी. फ्रॉम द सेकंड आर्च वी हैव टू आर्टरी दैट इज द हायोइड एंड द स्टेपीडियल. नाउ द थर्ड एओर्टिक आर्च फॉर्म द कॉमन कैरोटिड आर्टरी एंड
the first part of the internal carotid artery. The remainder of the internal carotid artery is formed by the cranial portion of the dorsal aorta. The third aortic arch forms the external carotid artery. The fourth aortic arch passes on both sides. On the left side, it forms part of the arch of the aorta. मतलब है जो proximal part है arch of aorta का. aorta जो होता है जब ये मतलब left ventricle से rise होता है तो ये ascending होता है, फिर arch बनता है, descending होता है. तो जो जो arch है उसका कुछ portion तो बनेगा fourth से, कुछ अपने ही मतलब है उससे बनेगा aorta से, जो trunk opulmonary trunk की उन्होंने बात की. On the right side, it forms most of the proximal segment of the right subclavian artery. The fifth aortic arch either never forms or forms incompletely and then regress. मतलब ये वैसे आमतौर पर the sixth को count करते हैं, लेकिन ये जो fifth arch है, चूंकि ये बताते खुद एक चीज होती नहीं है तो वो खाने पीने का मुतालबा किया करें. ये फिफ्थ आर्च जो है चूंकि या होती नहीं है या मतलब डीजेनरेट होती है, तो अलोंग विद दैट इट्स आर्टरी दैट इज द फिफ्थ एओर्टिक आर्च लिवर फॉर्म इनकम्प्लीटली एंड देन रिग्रेस. एओर्टिक आर्च आल्सो नोन एज द पल्मोनरी आर्च gives off an important branch that grow towards the developing lung bud. So, aapke zehen mein kya aayega? Kya banayega? Pulmonary arch. On the right side, the proximal part becomes the proximal segment of the right pulmonary artery. The distal portion of this arch disappears. The right side pe hamara matlab hai ये जो सिक्स एओर्टिक आर्च है तो उससे वो जो हमारे सप्लाई होगी वो लंग को सप्लाई करेगी. तो सिक्स का प्राइमरी पोर्शन विल फॉर्म द पल्मोनरी आर्टरी, और जब वो दूसरा मतलब डिस्टल पोर्शन है दैट विल डिसअपीयर. ऑन द लेफ्ट साइड द डिस्टल पार्ट परसिस्ट ड्यूरिंग इंट्रायूटराइन लाइफ इज द डक्टस आर्टेरियोसिस. अभी मतलब है ना, आपने अगर वो मेरी पिछली क्लास जो थी जिसमें हम फीटल सर्कुलेशन का पढ़ा था तो इसमें डक्टस आर्टेरियोसिस का जिक्र हुआ था कि ये क्या चीज है. दिस ड्यूरिंग इंट्रायूटराइन लाइफ इट बाईपास द ब्लड फ्रॉम द पल्मोनरी टू द डिसेंडिंग बिकॉज in this truncus ductus arteriosus is during intrauterine life the lung needs very little blood, only 10% are it is said that is supplying the lung. So arch in the fifth aortic arch disappears, the recurrent nerves and hooks around the right subclavian artery. Or ye farak hai. On the left side, the nerve does not move up. Kyun? Ke uska jo distal portion hai, that persists. So usko niche se matlab ek stuck karta hai, upar jane nahi deta. Since the distal part of the sixth aortic arch persists the ductus arteriosus, which later form the ligamentum arteriosum. ये आप लोगों ने पहले मतलब पढ़ा था, ये दोबारा देखो कि द डार्सल एआर्टा बिटवीन द एंट्रेंस ऑफ द थर्ड एंड द फोर्थ आर्च नोन एज द कैरोटिड डक्ट इज ऑब्लिगेटेड. द राइट डार्सल एआर्टा डिसअपीयर्स बिटवीन द ओरिजिन ऑफ द सेवंथ इंटर सेगमेंटल आर्टरी. और द कैरोटिड एंड द ब्रैकियोकेफेलिक आर्टरी इलांगेट
The left subclavian artery distally fixed in the arm bud. Fourth, क्या होगा कि recurrent laryngeal nerve become different on the right side. वजह क्या है कि वो जो left वाला side है वहां पर चूंकि हमारे ये ductus arteriosus मतलब होती है और वो उसको ऊपर जाने नहीं देती, जबकि लेफ्ट साइड पे जो सिक्स आर्टिक आर्च का मतलब है कि डिस्टल पोर्शन है वो डिसअपीयर हो जाएगा, तो राइट साइड पे जो रिकरेंट लेरिंजियल है जो ब्रांच है ठीक है ये मतलब ऊपर होगी। और इसकी क्लिनिकल इम्पोर्टेंस क्या है कि इसी दौरान आदमी मतलब है कि नेक्स्ट सर्जरी वगैरह में इन चीजों को ध्यान में रखे कि लेफ्ट साइड पे मैं काम कर रहा हूँ तो नर्स कहाँ हो सकती है और राइट पे, ये इसकी वो क्लिनिकल एस्पेक्ट से। अच्छा, जिस तरह हमारे वेंस में अम्बेलिकल और वेटलाइन वेंस होती है तो इसी तरह हमारे वेटलाइन एंड अम्बेलिकल आर्टरीज होती है। The vitelline artery initially a number appeared vessel supplying the yolk sac gradually fused to form the artery in the dorsal mesentery of the gut. यहाँ पर आप देखें ये वाली, ये जो है ये हमारा dorsal artery है और इसकी ये जो ये yolk sac है ठीक है, ये umbilical vesicle भी इसको बोलते हैं और इसकी जो ब्लड सप्लाई है ये वेंट्रल आर्टरी ठीक है। इसी तरह ये हमारे डार्सल आर्टा है और तो ये आपके इंट्रा एब्डोमिनली, फिर बाद में ये हमारे जो मेसेंटेरिक आर्टरीज है वो इसी की ब्रांचेस होगी ठीक है। और ये जो डार्सल आर्टा होते होते इधर आके इट विल सप्लाई the lower part of the body and then it will go to reabsorption of the placenta so that regarding this the next slide tell you that the vitelline artery initially a number of vessels supplying the yolk sac gradually fused to form the arteries in the dorsal mesentery of the gut. क्यों? कि वो dorsal side से आ रही है तो वहां पर mesentery है तो हम खास में मतलब ऐसे होना है इसको गुजरना। In the adult, they are represented by celiac, which supply our foregut, superior mesenteric, which supply our midgut, and inferior mesenteric supplying our hindgut. These vessels supply derivative of the fore, mid and hind gut. The umbilical artery initially paired ventral branches of the dorsal artery. देखो यहाँ पर इसका जो कलर है ना इस पे आप जरा कंसंट्रेट करें कि आर्ट्री जब हमारे इंट्रा यूटराइन बात होती है या इंट्रा प्रीनेटल होती है तो ये जो आर्ट्री है तो इट विल कैरी द डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, तो इसलिए उन्होंने इसका मतलब है कि स्टूडेंट शुड बी अटेंटिव और शुड थिंक ऑफ दिस कलर। सो द अम्बेलिकल आर्टरी इनिशियली पियर्ड वेंट्रल ब्रांचेस ऑफ द डार्सल आर्टरी ड्यूरिंग द फोर्थ वीक ईच आर्टरी अक्वायर्स अ सेकेंडरी कनेक्शन विद द डार्सल ब्रांच ऑफ द आर्टा द कॉमन इलियक आर्टरी एंड लूज इट्स अर्लियर ऑरिजन। मतलब है कि जब शुरू शुरू में होगी सो देट विल बी ब्रांच ऑफ द डार्सल आर्टा, लेकिन जो विद द पैसेज ऑफ टाइम द फीटस फॉर्म्स एंड ग्रोस सो इट विल गेट अ रीकनेक्ट टू द कॉमन इलियक आर्टरी आफ्टर बर्थ। करीब होगा ठीक है एंड सुपीरियर वेसिकल आर्टरी मतलब है कि जो हमारे इलियक ऑर्गन को सप्लाई करेगी और ये जो हमारे ब्लैडर को सप्लाई करेगी सो इट विल बी
A patent ductus arteriosus, one of the most frequently occurring abnormalities of the great vessel, that is 8 per 1,000 or 10,000 births, especially in premature infant. क्योंकि प्रीमेच्योर इन्फेंट में ब्लड सब वॉइस की ऑक्सीजन लेवल कम होती है, तो इट इज वन ऑफ द कॉज व्हिच रिटेन द डॉक्टर्स आर्टियोसिस पेटेंट. सो दैट्स व्हेन द प्रीमेच्योर इन्फेंट द डॉक्टर्स आर्टियोसिस विल परसिस्ट. अंडर नॉर्मल कंडीशन द डॉक्टर्स आर्टियोसिस फंक्शनली क्लोज थ्रू द कंट्रैक्शन ऑफ इट मस्कुलर वॉल, फंक्शनली क्लोज थ्रू शॉर्टली आफ्टर बर्थ टू फॉर्म the ligamentum arteriosum. Anatomical closure may mean of intima proliferation takes place. मतलब ये जो इसकी लेयर है, मतलब इंटरनल लेयर है, एक्सटर्नल लेयर है, मीडियल है, तो जो इंटीमा है तो उसकी सेल प्रोलीफ्रेशन की वजह से फिर वो मतलब इसका ल्यूमेन जो है विद 1 to 3 months एनाटॉमिकली बंद होगा. बाकी फिजिकली जो होता है एज सून एज द बेबी इज बॉर्न. क्वार्टेशन ऑफ आर्टा. क्वार्टेशन क्या होता है कि द aortic lumen below the origin of the left subclavian artery is significantly narrowed. मतलब है वो जो नॉर्मल ल्यूमन है वो तंग हो जाता है. द कंस्ट्रक्शन इज ऑफ टू टाइप्स, प्री डक्टल एंड पोस्ट डक्टल. प्री डक्टल का क्या मतलब, ये डक्ट जो ये डक्टल जो रेफर करता है वो डक्टस आर्टेरियोसिस को. इन द प्री डक्टल टाइप ऑफ डक्टस आर्टेरियोसिस परसिस्ट, उसका मतलब है कि ये जो डक्टस आर्टेरियोसिस है उसका वो जो इस प्लास्टिक वो नैरो हो गया, ठीक है. और पोस्ट डक्टल टाइप विच इज मोर कॉमन, दिस चैनल इज यूजुअली ऑब्लिट्रेटेड. This is two congenital anomalies of this one is the preductal type. This is the truncus arteriosus, patent ductus arteriosus. और ये जो है हमारा arch of the वो ascending aorta है, फिर ये arch बनाएगा, फिर ये नीचे डिसेंडिंग. लेकिन आप देखो ये तकरीबन तकरीबन डिसकनेक्ट है, ओनली स्मॉल मतलब वी हैव वेरी नैरो कनेक्शन बिटवीन द डिसेंडिंग एंड दिस पोर्शन ऑफ द आर्टा. एंड हियर दिस इज द पोस्ट डक्टल, द नैरोनेस इज बिलो द डक्टस लिगामेंटम आर्टेरियोसिस आफ्टर बर्थ एंड in the what they call in the prenatal life, then would be ductus arteriosus. After birth it become ligament, so here they have written the ligamentum arteriosum. The caudal part of the body is supplied with hypertrophy intercostal and internal thoracic arteries. kyun ko usme ye hota hai kya matlab hai, kyunki nichla dard jo hai that needs the blood, so that is through the various branches and especially जो हमारे ribs को supply करते हैं, और जो internal thoracic artery है जो abdominal wall को और उसको supply करेगा, तो वो फिर मतलब इसकी dilatation हो जाती है to compensate the what they call the deficiency of supply by this portion of the descending aorta is very little blood is coming into this. In the post-ductal type, collateral circulation between the proximal and the distal part, they मतलब ये proximal हुआ और ये नीचे जो है आपका distal हुआ, ठीक है. अच्छा, then obstruction of the right fourth aortic arch and the proximal portion of the right dorsal aorta with the persistence of the distal portion of the right dorsal aorta. इसमें देखो right side के जो है वो जो arch है वो मतलब है कि वो तो disappear हो जाता है, लेकिन इसमें
जो है ऑब्लिट्रेशन ऑफ द राइट फोर्थ एआर्टिक आर्च एंड द प्रॉक्सिमल पोर्शन ऑफ द राइट डार्सल एआर्टा विद परसिस्टेंट ऑफ द डिस्टल पोर्शन ऑफ द राइट डार्ट. नॉर्मली तो मतलब ये कि ये हमारा राइट साइड का जो डिसेंडिंग एआर्टा या डार्सल एआर्टा ये डिसअपीयर होगा, ओनली वी हैव वन डिसेंडिंग और यहाँ पर the abnormal right subclavian artery cross the midline behind the esophagus and may in front of the esophagus and it may compress. दूसरा जो है इसको आर्टेरिया लिसोरिया भी बोलते हैं. ऑकर व्हेन द आर्टरी इज फॉर्म बाय द डिस्टल पोर्शन ऑफ द राइट डार्सल एआर्टा, गुज़िश्ता स्लाइड में जो उन्होंने बताया. एंड सेवंथ इंटर सेगमेंटल आर्टरी द राइट फोर्थ एआर्टिक आर्च एंड द प्रॉक्सिमल पार्ट ऑफ द राइट डार्सल एआर्टा आर ऑब्लिट्रेटेड. The origin of the abnormal right subclavian artery and finally settled just below that of the left subclavian artery. It must cross the midline behind the esophagus to reach the right arm. क्योंकि वहाँ पर उसके वो जो origin है वो शुरू से है नहीं तो दूसरी तरफ से आ जाए. This location does not usually cause problem with swallowing or breathing since neither the esophagus नर द ट्रेकिया सेवेरली कंप्रेस. क्योंकि पीछे से उसका आ रहा है तो मतलब ये उसमें एसोफेगस जो है और जो वो ये पल्मोनरी या ट्रेकिया है उसको मतलब एक प्रेस नहीं करते तो दैट्स व्हाई देयर इज नीदर डिस्निया नर डिस्फेजी. इसमें आप देखो परसिस्टेंस ऑफ द डिस्टल पोर्शन ऑफ द राइट डार्सल एआर्टा. तो डार्सल फिर क्या होगा कि ये आर्च जो है नॉर्मली वी हैव ओनली वन आर्च एंड दैट इज ऑन द लेफ्ट साइड सो हियर वी आर ऑन द राइट सो दिस इज द डबल आर्च ऑफ द एआर्टा. एंड यहां पर क्या हो डबल आर्च फॉर्म अ वास्कुलर रिंग. मतलब ये कि यहाँ पर जो डबल आर्च होगा वो ये किस्म का मतलब इसके गिर्द एक दायरा बना देगा किनके एसोफेगस और ट्रेकिया के गिर्द. ऑब्लिट्रेशन ऑफ द फोर्थ एक आर्च एंड द राइट एंड लेफ्ट परसिस्टेंट ऑफ द डिस्टल पोर्शन ऑफ द राइट डार्सल एआर्टा. इसमें केस ऑफ द इंटरप्टेड एआर्टिक आर्च जो वहां पर पल्मोनरी उसकी हमारे लोअर बॉडी पोर्शन को interrupted aortic arch. An interrupted arch is caused by repression of the full aortic arch on the left side. ये मतलब उसके अगर आपको derivative याद हो तो adult ये जो adult derivative उसके समझने में मतलब कोई problem नहीं होता है. It is frequently combined with the abnormal origin of the ruts or right subclavian artery. The ductus arteriosus remains open and the descending aorta and subclavian arteries are supplied with the blood of low oxygen content. The kyunki ductus arteriosus jo hai humne matlab ye wo jo prenatal circulation mein humne jo padha tha to ye jo ductus arteriosus hai चूंकि निचले दर को सप्लाई करते विच इज नॉट इज इम्पॉर्टेंस विच वी हैव इन द केस ऑफ द हार्ट इन द ब्रेन सो हियर द ब्लड विल बी हैविंग लेस ऑक्सीजन सो दे व्हाट दे कॉल टॉक अबाउट दैट दैट इज डक्टस आर्टेरियोसस रिमेन ओपन एंड द डिसेंडिंग हार्ट एंड सबक्लेवियन आर्टरीज आर
supplied with the blood or flow oxygen content. The aortic trunk supply the two common carotid arteries. The aortic trunk vein system. In the fifth week, three pairs of the major veins can be distinguished. जिस तरह उन्होंने मतलब ये हमारा योग से के या विटलाइन वो है आर्टरी की, तो इसी तरह विटलाइन वेन भी है. और चूंकि ये हमारे मिड गट के साथ इसका कम्युनिकेशन है, तो इसको ओम्फेलो मेसेंटेरिक वेन भी कहते हैं. कैरिंग ब्लड फ्रॉम द योग से टू द साइनस विनोसिस. साइनस विनोसिस वो जो है आर्टीरियल एंड है, तो वीनस एंड में मतलब वी हैव थ्री मेन वेसल, दे आर पेयर्ड फ्रॉम टाइम सम on the right side and some on the left side, they will disappear. So the first supply is from the yolk sac or umbilical vesicle ko bhi bolte hain, theek hai. To usse jo hamari vein aati hai, so they are called the Vitelline vein. Carrying blood from the yolk sac to the sinus venosus, umbilical veins originating in the chorionic villi. आपको याद हो, मैं याद कराऊं कि मतलब थर्ड वीक में हमारे वेलाई बनते हैं या प्रोजेक्शन फॉर्म बाय द कौन से ट्रोफोब्लास्ट जो होते हैं ना, उसके सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट और मीसोडर्मल जो कोर होता है ब्लड वेसल है, वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बना देती है, एंड दे आर कॉल्ड द कोरियोनिक वेलाई. क्योंकि ये जो हमारी यूट्राइन है वहां पर कोरियोनिक फ्रंडोसम एक इंडिविजुअल की एक पोर्शन है, तो वहां पर ये जो ब्लड है वहां पर दीज umbilical veins like the lungs, they are not bringing the deoxygenated blood, but in the embryonic life they bring the highly oxygenated or the oxygenated blood from the chorionic villi, carrying oxygenated blood to the embryo. Aur ye jo sir maine aapko अभी बताना कि सम ऑफ द वेन ऑन द राइट सम ऑन द लेफ्ट इन दीज टू विल रीजनरेट. और थर्ड जो होता है पेयर कौन सा है, कार्डिनल वेन ड्रेनिंग द बॉडी ऑफ द एम्ब्रियो प्रॉपर. और इसमें फिर जिस तरह बॉडी हमारे दो मतलब है ना कि एक हार्ट के लेवल से ऊपर है, so they will be brought by the interior cardinal vein, aur ek uske nichla dard jo hai that will be brought by the inferior cardinal inferior cardinal or posterior cardinal vein. So here you see this is the yolk sac, it is Vitelline artery. So similarly we have Vitelline vein. It comes to this portion which will open into the venous end of the heart. एक arterial end था जिसके बारे में हमने अभी पढ़ा कि वो जो aortic sac से जितनी भी हमारी मतलब फ्रेंजियल आर्च को बनाने के लिए artery फिर आगे जाकर body को भी supply करेगी, और आखिर में होते होते oxygen कम कर कर के यहाँ पर हमारे प्लेसेंटा में पहुंच जाती है आर्टरी. और वेन जो है वो अभी मतलब एक है हमारे योग से वेन जो है दे विल ओपन इन द साइनस विनोसिस एंड द अदर विल बी द अम्बिलिकल वेन. ये जो अम्बिलिकल वेन है
it will bring the oxygenated blood. And the third year, they have written the common cardinal vein. As I told you, that the area interior to the heart is drained by the interior cardinal vein. The area posterior to the heart, they will be drained by the posterior cardinal vein. They join together, form the common cardinal vein. They open into the sinus. And after 4 feet, your diagrammatic presentation. The vitelline vein. Before entering the sinus venosus or the venous end of the heart, the vitelline vein form a plexus around the duodenum and pass through the septum transversum. सेप्टम ट्रांसवर्सम जो है ये मतलब मेसेनकाइमेटस ब्लॉक है जो हमारे इंटीरो वेंट्रल बॉडी वॉल से के साथ कनेक्ट करके पीछे की तरफ मतलब है कि एक सी की शक्ल में जाता है. तो जो हमारे वो विटलाइन वेन है क्योंकि वो अम्बलाइकस के जरिए से अंदर आती है तो डेफिनेटली दे विल पास थ्रू द septum transversum. और फिर आगे जाकर चूंकि ये मिड गट के साथ जो है इसके पास से गुजरती है तो वहां पर भी मतलब ये हमारी ये जो मेसेंटेरिक और पोर्टल वेन है वो भी मतलब ये इसमें पार्टिसिपेट करेंगे. लीवर कार्ड्स अराउंड द ड्यूडेनम एंड पास थ्रू द septum transversum. अभी ये ट्रांसफर septum transversum में हमारा जब लीवर बर्ड डिवेलप होगा तो ये सेप्टम ट्रांसवर्सम जो है वो इसके जो साइनस है वो उसके लिए इंड्यूटीले लाइनिंग प्रोड्यूस करेगा. सो द लीवर कार्ड ग्रोइंग इनटू द सेप्टम दैट इज सेप्टम चूंकि वो वेन गुजरती थी अभी लीवर बर्ड an extensive vascular network that is called the hepatic sinusoids form. अभी जर्नल एनाटॉमी में आपने पढ़ा होगा कि sinusoids किसको बोलते हैं, ठीक है? The reduction of the left sinus horn. मतलब ये हमारा जो साइनस विनोसिस है उसके दो हान या दो पोर्शन होता है, एक होता है लेफ्ट एक होता है राइट. लेफ्ट में भी वही तीन मतलब एक कॉमन कार्डिनल पेटलाइन और ये जो अम्बेलिकल है वो खुलेगी. लाइक वाइज ऑन द अदर साइड. सो विद द रिडक्शन ऑफ द लेफ्ट साइनस हान, क्यों कि लेफ्ट साइनस हान में वो जो इंटीरियर कॉमन कार्डिनल वेन है उसकी भी रिडक्शन हो जाती है. क्यों कि एक तरफ से तो वहां पर हमारे जो के किडनी डेवलप होते हैं तो वेन सप्लाई के वो कम हो जाएगी हमारे साइनस विनोसिस के लिफ्ट हान को, और इसी तरह जो हमारा वो इंटीरियर कार्डिनल वेन तो वो एरिया में वो राइट के साथ कम्युनिकेट होता है तो वहां से भी कम हो जाएगी. तो और ये जो है जो राइट विटलाइन लिफ्ट विटलाइन वो हान है तो वो रिड्यूस होगा. ब्लड फ्रॉम द लेफ्ट साइड ऑफ द लीवर री चैनल टूवर्ड द राइट रिजल्टिंग इन जी. तो दिस रिप्रेजेंट्स द वेरियस वेन्स व्हिच आर प्रेजेंट इन द प्रीनेटल लाइफ एंड फाइनली दे विल बी चेंज. हियर यू सी दीज आर द अम्बेलिकल वेन, दीज आर द वेटलाइन वेन,
As I already have told that they will form a round channel around the developing duodenum, and then they will go to the liver, where we have these small spaces. These are the sinusoids, which are formed in the septum transversum, and then we have in the beginning two hepatocardiac channels, or the channel which communicate the liver with the sinus venosus or the heart. Later on, the left one will disappear, because if you have what they call the concept that the venous side is on the right side, so the left hepatocardiac channel will disappear, and this is one of the cause that the sinus venosus, in the previous slide we have told that it will become obliterated or become very small or reduced in size. All of the blood that will be shifted towards the right side. So development of the vital and umbilical vein during the fifth week. Note, the plexus around the duodenum, formation of the hepatic sinusoids, and initiation of the left to right shunt between the vital and veins. Here again, the development of the vital and umbilical during fourth and fifth week. Note, the plexus around the duodenum, formation in the hepatic sinusoids, and initiation of this shape. These two are slide the same. So umbilical veins. Initially, the umbilical veins pass on each side of the liver. क्योंकि उसी वक्त लीवर जो होता है वो स्मॉल साइज का होता है. देयर विद द पैसेज ऑफ टाइम इट विल एक्सपेंड, सो इट विल आल्सो व्हाट दे कॉल एनक्रोच ऑन द अम्बिलिकल वेन, एंड दिस दे विल हैव द कम्युनिकेशन विद द सिनोसाइड. द प्रॉक्सिमल पार्ट ऑफ द बोथ अम्बिलिकल वेन एंड द रिमाइंडर ऑफ द राइट अम्बिलिकल वेन देन डिसअपीयर. वो प्रॉक्सिमल का मतलब ये है कि जो लीवर से प्रॉक्सिमल है वो हिस्सा दोनों वेन का वो डिसअपीयर हो जाएगा, और सिर्फ राइट साइड जो अम्बिलिकल वेन है वो मतलब है कि लेफ्ट इज लेफ्ट, लेफ्ट अम्बिलिकल वेन जो है इट विल परसिस्ट, एंड वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दिस वेन इन द फीटल सर्कुलेशन. द लेफ्ट वेन इज द ओनली वेन टू कैरी ब्लड फ्रॉम द प्लेसेंटा टू द लीवर. विद द इंक्रीज ऑफ द प्लेसेंटल सर्कुलेशन, a direct communication form between the left umbilical vein and the right hepatocardiac channel. Oh, pichli slide mein do hepatic cardio channel the, lekin right one disappear ho jayega, to sirf left wala reh jayega. Abhi left wala jo hai wo uske sath communicate करेगा थ्रू द डक्टस विनोसस. इसके बारे में हमने मतलब ये तीन चीजें हमने फीटल सर्कुलेशन में डिस्कस की थी. एक डक्टस आर्टियोसस था, एक डक्टस विनोसस था, एक फोरामेन ओवेल था. तो ये जो डक्टस विनोसस है ये क्या करता है, बाईपास द सिनोसाइडल प्लेक्सस ऑफ द लीवर. आफ्टर बर्थ द लेफ्ट अम्बिलिकल वेन एंड द डक्टस विनोसस आर ऑब्लिटरेटेड. और इसका मतलब है कि पोस्टनेटल में क्या डेरिवेटिव है, लिगामेंट एंटीरी जो बनेगा, और जो लिगामेंटम विनोसस है वो इसके ऑब्लिटरेशन जो हमारा लेफ्ट वेन की हो जाती है उससे मतलब बन जाती है. जो लेफ्ट अम्बिलिकल वेन है वो हमारा राउंड लिगामेंट ऑफ द लीवर बनाएगा, और ये जो डक्टस विनोसस है वो लिगामेंटम विनोसस बनाएगा. अच्छा, मैंने आपको बताया कि हमारा वेनस ड्रेनेज जो है वो तीन बड़ी बड़ी वेन है, ठीक है. एक है बेटा लाइन, दूसरे है
हमारा अम्बेलिकल, वो तीसरी वेन जो है दे आर कार्डिनल वेन्स. इनिशियली द कार्डिनल वेन्स फॉर्म द मेन वेनस ड्रेनेज सिस्टम ऑफ द एम्ब्रियो. वो दो तो एक मखसूस जगहों से आ रही है, पूरी बॉडी की बात वो ड्रेनेज है वो कार्डिनल वेन की है. द इंटीरियर कार्डिनल वेन ड्रेन द कैफेलिक पार्ट और द इंटीरियर पार्ट ऑफ द एम्ब्रियो. ओके. देन द पोस्टीरियर कार्डिनल वेन ड्रेन द रेस्ट ऑफ द एम्ब्रियो. द इंटीरियर एंड द पोस्टीरियर कार्डिनल जॉइन टू फॉर्म द टू जॉइन द साइनस होम ऑन द रिस्पेक्टिव साइड थ्रू द कॉमन कार्डिनल वेन. ये जो अभी मैं आपको बताऊं, ये देखो, हियर यू सी दिस इज द कॉमन कार्डिनल वेन. हाउ इट इज फॉर्म? हियर वी हैव द इंटीरियर कार्डिनल वेन, हियर वी हैव द पोस्टीरियर कार्डिनल वेन. एंड नाउ फ्रॉम हियर यू कैन इजीली रिमेंबर दैट द इंटीरियर वन ड्रेन द इंटीरियर पार्ट ऑफ द बॉडी व्हाइल द पोस्टीरियर वन ड्रेन द पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द बॉडी. अस्सलाम वालेकुम सर.